Hello everyone, this is your boy Mawaz and welcome back to another vlog. अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, लाइक बटन और बेल आइकन भी दबा दें और चलिए व्लॉग स्टार्ट करते हैं। यार जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं गाड़ी बहुत गंदी हुई है, तो आज हम लोगों ने जाना है गाड़ी वॉश करवानी है और फिर गाड़ी चार्ज भी करनी है क्योंकि चार्जिंग ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है। तो चलिए, यू कैन सी अभी गाड़ी की जो चार्जिंग है वो सिर्फ और सिर्फ 12% है और हम लोग इसको चला सकते हैं 39 माइल्स। सो गाड़ी की चार्जिंग इनफ है चार्जिंग स्टेशन तक जाने के लिए, उसके बाद गाड़ी वॉश करनी है। मौसम बहुत प्यारा है आज। ऑलराइट गाइस, हमारा जो चार्जिंग स्टेशन है वो सिर्फ 4 मिनट दूर रह गया है और जब हम वहाँ पहुँचेंगे हमारी कार की जो बैटरी है वो, अगर आपको नज़र आ रही है यहाँ पे, तो 11% रह जाएगी। ओके गाइस, तो फाइनली हम लोग चार्जिंग स्टेशन पे पहुँच गए हैं। नाउ आई एम गोना जस्ट प्लग इन माय कार एंड अभी आपको दिखाऊंगा कि इसको चार्ज कैसे करते हैं। तो चलिए अब गाड़ी को चार्जिंग पे लगाते हैं। हमने सिर्फ और सिर्फ इसको यहाँ से निकालना है, ये बटन पर लगा हुआ है, ये दबाना है, ये ओपन हो जाएगा एंड इसको प्लग इन करना है। अभी गाड़ी चार्जिंग होना स्टार्ट होगी तो वापस जाके गाड़ी में बैठ जाएंगे। गाड़ी हमें बताएगी कि इसको कितना टाइम लगेगा चार्ज होने में। जैसे कि अभी देख सकते हैं 32 माइल्स हैं और बैटरी जो है वो 10% चार्ज है। It's gonna take at least 45 minutes to fully charge it and तब तक हम यहाँ पे बैठ के कुछ करते हैं। I'm gonna watch डकी भाई, आप लोग मुझे वॉच करें। और एक बात बता दूँ आप लोगों को कि ये जो चार्जिंग स्टेशंस होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम ये लगे होते हैं इस तरह मॉल्स वगैरह के अंदर। वो देख रहे हैं ये सारा मॉल है और वो वहाँ पे सिनेमा भी है, अगर आपको नज़र आ रहा हो तो AMC ये, और बाकी ये सारा मॉल है। काफ़ी बड़ा मॉल है, लग नहीं रहा। किसी दिन अंदर जाऊँगा, आप लोगों को घुमाऊँगा, इस पूरा मॉल दिखाऊँगा। कोई स्पेशल डे निकालते हैं मॉल जाने के लिए एक, फिर आप लोगों को सारा मॉल भी दिखाएंगे और उसके अंदर क्या क्या है, कौन कौन से ब्रांड्स हैं, वो सब भी बताऊँगा। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों को सारा जो मॉल है वो अंदर से दिखाऊं तो मेक श्योर नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करोगे तो दिखाऊंगा। सो गाइस, आई डोंट नो व्हाई, लेकिन आज कुछ ज़्यादा ही लंबा टाइम ले रही है गाड़ी चार्ज होने में। अभी 54% हो गई है चार्जिंग, सो आई थिंक इट्स इनफ फॉर मी। आई कैन ड्राइव इट फॉर लाइक 2-3 days इजीली। सो अभी के लिए इतना बहुत है और हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट डेस्टिनेशन पे। लेट्स वॉश द कार। अभी हम गाड़ी अनप्लग करेंगे और चलेंगे नेक्स्ट डेस्टिनेशन पे। सो अनप्लग करने के लिए सेम थिंग, ये बटन है, इसको दबाना है और ये वापस लगा देना। राइट, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। एसी थोड़ा सा कम करें, आज ठंड नहीं है इतनी ज़्यादा लेकिन लग रही है। अभी हम डालेंगे अपना कार वॉश का एड्रेस और कार वॉश करवाएंगे जाके। ओके गाइस, तो कार वॉश का एड्रेस डल गया है। कार वॉश यहाँ से सिर्फ और सिर्फ 6 मिनट्स दूर है, 1.3 miles। सो लेट्स गो वॉश आवर कार। तो यार जहाँ से अभी हम लोग कार वॉश करवाने जा रहे हैं उसका नाम है ऑटो स्पा कार वॉश।
काफ़ी अच्छा कार वॉश है, यहाँ से मैं अक्सर अपनी गाड़ी वॉश करवाता हूँ। ओके गाइस, तो हम लोग ऑटो स्पा कार वॉश पे आ गए हैं। ये कार वॉश है और अभी आगे जाके पैसे देंगे और अपनी गाड़ी वॉश करवाएंगे। ओके गाइस, तो कार वॉश हमारी स्टार्ट हो गई है और अभी लेट्स सी व्हाट्स गोना हैपन। अभी सब कुछ ऑटोमेटिक होगा यहाँ पे और ये बंदा अभी लगा रहा है, यहाँ पे पानी लगाएगा गाड़ी को और फिर स्टार्ट हो जाएगी। ये ऊपर से भी देख सकते हैं। ऑलमोस्ट 1 महीने के बाद मैं आज अपनी गाड़ी वॉश करवा रहा हूँ। बहुत गंदी हुई थी, अभी अगर मैं ना करवाता तो फिर काम ख़राब हो जाना। और एक और रीज़न भी है कार वॉश करवाने की, क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं और यहाँ पे सर्दियों में स्नो पड़ती है, तो जो रोड्स होते हैं वो बहुत स्लिपरी हो जाते हैं। तो उससे बचाने के लिए यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो सॉल्ट डालती है रोड्स के ऊपर, ताकि जो बर्फ़ होती है वो उसी टाइम पिघल के साइड पे हो जाए। तो उसकी वजह से जो नमक डालते हैं उसकी वजह से गाड़ियों पे जो होता है क्या कहते हैं रस्ट लगने का खतरा होता है। तो इसलिए जो गवर्नमेंट है, जो हमारी काउंटी है, वो रिकमेंड करती है कि हम लोग कार को एटलीस्ट ट्वाइस अ मंथ वॉश ज़रूर करवाएं। सो कार वॉश ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। अभी बस ये यहाँ पे ये जो ब्लोअर लगे हुए हैं गाड़ी को हवा मारेंगे और गाड़ी सूख जाएगी। उसके बाद हमने वहाँ पे जाके गाड़ी उनको दे देनी है ताकि वो अंदर और बाहर से अच्छी तरह से साफ़ करें और इसको सुखा दें। वो अभी ग्रीन है, तो इसका वो जो साइन देख रहे हैं वो भी ग्रीन है, इसका मतलब है अब वो हमें बोल रहा है कि यहाँ से निकल जाओ और आगे जाके अपनी गाड़ी लगा लो। अच्छा, तो ये लोग अब हमारी गाड़ी साफ़ कर रहे हैं, अंदर खड़ी है वहाँ पे। अभी ये साफ़ करेंगे, जैसे ही साफ़ हो जाएगी ये लोग हमें गाड़ी दे देंगे। तो जैसे ही हमें हमारी गाड़ी मिलेगी मैं आपको उसकी फाइनल लुक दिखाऊंगा और आप लोग मुझे बताइएगा कि कैसे लग रही है। हाँ जी, तो हमारी गाड़ी जो है वो धुल चुकी है। जस्ट हैव अ लुक। पहले देखें कितनी गंदी थी और अभी चमक गई है। अभी अंदर से भी दिखाता हूँ आपको। ये देखें काफ़ी हद तक जो है वो साफ़ हो गई है गाड़ी। मैंने डिटेल नहीं करवाई, अगर डिटेल करवाते तो बहुत ज़्यादा अच्छी साफ़ करते। तो चलिए यहाँ पे हम अपने व्लॉग को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द व्लॉग। मेक श्योर डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब if you want to watch more videos like this. Thank you.